हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ बेस्ट साइट जहाँ से आप फ्री में रिंगटोन्स और वॉलपेपर डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, ये साइट जो है इसका नाम है ZH। तो आपको इसको गूगल में सर्च करना है और फिर इसके पहले साइट में जाना है। तो आप जैसे ही इसके साइट में जाएंगे आपको यहाँ पे दिखेगा कि ये गूगल प्ले और ऐप स्टोर में भी है, लेकिन ये इंडिया में अभी अवेलेबल नहीं है। फिर इसको आपको ब्राउज़ करना पड़ेगा। फिर हम जैसे ही इसको करेंगे आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा वॉलपेपर और रिंगटोन्स के लिए। फिर आप रिंगटोन्स में जैसे ही दबाएंगे तो फिर आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे रिंगटोन से। अगर आपको कोई पर्टिकुलर रिंगटोन चाहिए तो फिर आप यहाँ से सर्च के उसमें सर्च भी कर सकते हैं, जैसे कार का। तो फिर आपको यहाँ पे रिंगटोन्स और वॉलपेपर भी मिल जाएंगे। फिर आप यहाँ पे बहुत सारे इसमें कार के भी हैं। फिर आपको अगर कोई वॉलपेपर चाहिए तो फिर आप फिर से जैसे मैं कार सर्च कर रहा हूँ, फिर यहाँ पे आपको वॉलपेपर का ऑप्शन मिलेगा। तो वॉलपेपर में जाने से आपको बहुत सारे वॉलपेपर मिल जाएंगे। फिर आपको अगर जैसे ही कोई वॉलपेपर डाउनलोड करना है तो जैसे ये वाला, तो इसमें डाउनलोड में जाइए और ये डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। तो मेरे वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब